हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। सुरजीत प्रसाद के ब्लॉग में आप लोगों का सभी का स्वागत है। सामने खड़ी हुई है मम्मी। गुड मॉर्निंग। चलिए वाइफ क्या कर रही है थोड़ा देखा जाए। मैंग भी जाग गया है और वाइफ किचन में कुछ कर रही है। अंदर में पूरा काला काला नज़र आ रहा है, इसलिए अंदर नहीं जा रहे हैं। और आए हुए हैं मेरे मामा जी। चलिए वेट करवाते हैं। ये देखिए मंकुआ, मयंक। क्या हुआ? क्या हुआ तुम्हारा? क्या हुआ? तबीयत ठीक नहीं लग रहा। कहाँ तबीयत ठीक नहीं लग रहा? यहाँ पर तुम टीवी देख रहे हो, कार्टून देख रहे हो, तबीयत खराब है। अच्छा, तबीयत खराब इसलिए लेट के देख रहे हो। अच्छा, देखो वाइफ बना रही है नाश्ता। नाश्ते में क्या बना है मैडम? रोटी बन रही है। और मेरा एक छोटा सा काम है, चलिए पहले वो काम को कंप्लीट कर लेते हैं। मयंक का जितना भी कॉपी है, उस कॉपी में उसको कवर देना पड़ेगा। उसका जितना भी एग्ज़ाम्स है हुआ है वो सब सबमिट करना पड़ेगा। चलिए उसको थोड़ा कंप्लीट कर ले। यही कॉपी को अभी कवर कर रहे हैं। मयंक के स्कूल में फिर सबमिट करना पड़ेगा। चलिए फटाफट इसको कवर कर लेते हैं। मयंक का कॉपीज का कवर हो चुका है। आ गए हैं मामा जी के पास। मामा जी आए हैं। तो मामा अभी नाश्ता कर रहे हैं। तो मामा आप ऑफिस जाइएगा तो? हाँ। कितना बजे? 2 बजे जाएगा। अच्छा, 2 बजे जाएंगे मामा जी। तो हम तो उससे पहले ही हम ऑफिस चले जाएंगे। तो मामा को आज हम छोड़ नहीं पाएंगे। वैसे हम तो कभी कभार मामा को जाके बाइक से छोड़ के आते हैं, लेकिन आज शायद नहीं जा पाएंगे। आज फिर थोड़ा सा आए हैं मयंक का स्कूल। उसका एग्ज़ाम का कॉपी जो है उसका सबमिट करने आए हैं। वाइफ सब सबमिट कर रही है। ये कृष्णा टी स्टॉल का सब टी जितना है उसका सब मेनू है, उसका चार्ट है। वैरायटी सब बिस्कुट है, स्नैक्स, केक भी है। कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह भी आपको मिलेगा यहाँ पे। चाय हमने ऑर्डर कर चुके हैं, चाय लेते हैं। मैं और वाइफ आया हूँ। वाइफ बैठी हुई है। दादा चाटा बोलो दादा। यहाँ पे आइएगा, बहुत ही अच्छा वैराइटीज चाय मिलता है। आप लोगों को रेट चार्ट तो दिखाई दिए हैं, आप लोग आइएगा। बन गया भैया? हाँ, क्यों बचा दिया आपका? 2 गो चाय हुआ दो बाबू भैया। अरे 2 चाय का 40 रुपये। ये चेंज भी दे दिया। चलिए चाय पी लेते हैं। चाय मैंने पी लिया है, वाइफ अभी पी रही है। बहुत ही बेहतरीन चाय था। आइएगा, यहाँ का चाय थोड़ा पी के जाइएगा। मस्त है, बहुत ही बेहतरीन चाय है और बहुत सारा वैराइटीज यहाँ पे चाय मिलता है। आप आइएगा,
रेड चाट आप लोग को दे दिए हैं, आइएगा एक बार टेस्ट करके देखिएगा। ये कृष्णा टी स्टॉल पानपुर भोलानंदा स्कूल के सामने ही है। चाय हम लोग ने पी लिए हैं, अभी वाइफ को घर ड्रॉप करेंगे, उसके बाद जाएंगे मैं अब ऑफिस। तो चलिए चलते हैं। बाइक का थोड़ा सर्विसिंग करवाना था, तो आए हुए हैं मशहूर नवाब के पास। मेरे बाइक का जब भी सर्विसिंग करवाना होता है नवाब भाई के पास ही आते हैं। तो नवाब भाई थोड़ा देख लीजिए मेरा गाड़ी। और ये भी भाई एक है, बहुत ही अच्छा मैकेनिक है। तो नवाब अभी हम जा रहे हैं ऑफिस, बना के रखो भाई, चलते हैं। आज फिर घर नहीं जा पाए, बाइक को सर्विसिंग में दिए हैं। और बगल में बैठा है मेरे एक भाई, और शुभम खड़ा है पीछे। उसको रोटी नहीं मिला अभी तक, और हम खाएंगे चावल। आंटी जल्दी दीजिए। और अंकल लेके आए हैं। थैंक यू अंकल। अभी आंटी बना रही है रोटी। वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है, वीडियो रिकॉर्डिंग दिखा। सुबह जल्दी खाओ, जल्दी खाओ। कितना से बनाया? तो ये रहे अंकल जी। खाना मेरा कंप्लीट हो चुका है। बहुत ही बेहतरीन खाना बनता है यहाँ पे। जब अब हम मान लीजिए हम घर नहीं जा पाते तो इसी दुकान में आते हैं, और एकदम साफ़ सुथरा खाना बनाते हैं अंकल जी। अंकल जी बोले कितना साल से फिर भी आप काम कर रही है? कितना साल हो गया? हाँ ये वाला ये काम कर रहे हैं। कितना दिन हुआ रेनू? 4 साल में बहुत ही अच्छा। यहाँ पे हम लोग का भाटपाड़ा म्यूनसिपलिटी का मैक्सिमम जितने भी एम्प्लॉय हैं यहीं पे आते हैं खाने के लिए। पेट भर गया है। और एक्स्ट्रा आपको अगर दाल भी चाहिए, दाल भी मिलता है, थोड़ा तरकारी भी चाहिए तो एक्स्ट्रा आपको लोग को मिल जाता है। एकदम भाटपाड़ा मोड़ का सामने ही है। चलो शुभम तब चला जाए। चलो चलो आंटी आ रहे हैं। चलिए अब ऑफिस की तरफ रुख किया जाए। ये सुप्रिया भाई और हम लोग को कॉम्प्लीमेंट में 7 अप पिला रहे हैं। अरे हमको भी देना रे। अरे रुक रे, दे भाई दे दे। ये सुप्रिया भाई की तरफ से है। दुकान में गया कुछ लेने के लिए। चलिए थोड़ा सा सब 7 अप पहले पी ले। अरे अब क्या बनी? मज़ा आ गया। खाना खाने के बाद थोड़ा हजम भी अच्छा होता है। सुप्रिया को कुछ लेना है। बगल में कुछ बाजार भी लगे हुए हैं। ऐसे सुप्रिया नहीं ना नेट टू नेट ने बोल रहा नहीं पिएगा। चलिए हम ही पी लेते। हाँ सर, वो हमारे अकाउंटेंट साहब जा रहे हैं। ऑफिस से आ चुके हैं, अभी बाइक को लेने आए हैं नवाब का दुकान में, और थोड़ा सा काम बाकी है। बहुत सारा काम हुआ बाइक में।
ऑफिस से घर आ चुके हैं और मम्मी खा रही है सिंघाड़ा। हाँ বহু বছর পর আমার ছেলে এনে দিয়েছে। बताइए इतना बड़ा आरो। तो बाइक मेरा बन चुकी है, बहुत ही सुंदर लग रही है। और मेरी छोटी भगनी भी आई है और भगनी हमको मैसेज भी की थी, बोला मामा थोड़ा जल्दी आइएगा तो हम लोग थोड़ा वीडियो करेंगे। ले वैसे मुझे तो टाइम मिला नहीं, ऑफिस से छुटकारा जल्दी मिला नहीं मुझे, इसी वजह से आ नहीं पाए। तो चलिए फिलहाल आज का मेरा जो ब्लॉग है समाप्त करने के लिए मैं मम्मी के पास आ चुका हूँ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। लाइक कीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए मेरा ब्लॉग जो है आज का मैं यहीं समाप्त करता हूँ। कल मिलते फिर एक नए ब्लॉग के साथ, एक नए मनोरंजन के साथ। टिल देन बाय, गुड नाइट, टेक केयर। बाय बाय। आप भी थोड़ा कर दीजिए। बाय बाय।